الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو بنایا اور انسان اور دوسرے جانداروں کے لیے ایک ایسی نعمت عطا فرمائی ہے جس کی ضرورت ہر ایک کے لیے ہے، اور وہ نعمت ہے پانی. پانی اللہ تعالیٰ کی ایسی نعمت ہے کہ جس کی ضرورت ہر ایک کو ہے، اور پانی کے بغیر زندگی ناممکن ہے. اسی لیے اسلامی شریعت کی جو اہم کتابیں ہیں ان میں آپ دیکھیں گے کہ پانی سے متعلق مستقل احکام موجود ہیں. پانی کون سا پاک ہوتا ہے، کون سا ناپاک ہوتا ہے، کون سا پانی استعمال کیا جائے، کون سا نہ استعمال کیا جائے، پانی کہ خرچ کرنے کے سلسلے میں بھی اصول بیان کیے گئے ہیں. غرض یہ ہے کہ پانی کے تعلق سے مستقل احکام موجود ہیں. اللہ رب العالمین نے ایک پانی ایسا عطا فرمایا ہے کہ جو پیاس بھی بجھاتا ہے اور خوراک کا کام بھی کرتا ہے. اس پانی کو ہم زمزم کا پانی کہتے ہیں یا آب زمزم کہتے ہیں. یہ پانی مکہ مکرمہ میں حرم کے اندر موجود ہے، اور اس پانی کے تعلق سے ساری ہی دنیا کے مسلمان جانتے بھی ہیں، اس کا احترام بھی کرتے ہیں، اس کی تعظیم و تکریم بھی کرتے ہیں، اسے حاصل کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. کہیں بھی کوئی آدمی آپ کو دو گھونٹ یا ایک گھونٹ زمزم پیش کرے تو آپ بڑی خوشی اور مسرت محسوس کرتے ہیں اور بہت شوق کے ساتھ اس کو پیتے ہیں، چاہے ایک گھونٹ ہی کیوں نہ ہو. زمزم کا پانی اور اس کی تاریخ کیا ہے، اس تعلق سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے
بخاری شریف میں ایک بہت تفصیلی حدیث بیان کی ہے جو صحیح بخاری میں 3364 نمبر پر ہے، مکمل تفصیل اس حدیث میں بیان کی گئی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی دوسری اہلیہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو اپنے سے جدا کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی رہائش فلسطین کے علاقے میں تھی، بیوی اور بچے کو لے کر حضرت اسماعیل بہت چھوٹے تھے، ماں کی گود میں تھے، دودھ پیتے تھے۔ حضرت ابراہیم روانہ ہوئے اور جہاں آج زمزم کا کنواں ہے، یہاں اس زمانے میں ایک درخت ہوا کرتا تھا، اس درخت کے نیچے اپنے بیوی اور بچے کو بٹھا دیا، باقی وہاں کچھ نہیں تھا، نہ دانا تھا، نہ پانی تھا، نہ انسان تھے، کوئی نہیں تھا، پہاڑی علاقہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بیوی اور بچے کو چھوڑ کر واپس ہوئے، بیوی نے دیکھا کہ شوہر نامدار ہمیں چھوڑ کر واپس جا رہے ہیں، ان کے پیچھے دوڑیں، انہیں آواز دی کہ آپ ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کی کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ اخیر میں انہوں نے کہا کہ کیا آپ کو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے؟ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، ہاں مجھے اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی نیک اور صالح ترین بندی ام اسماعیل علیہ السلام، وہ فرماتی ہیں کہ اگر اللہ کا حکم ہے تو مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے گا اور مجھ کو ضائع نہیں کرے گا۔ یہ بھروسہ تھا اللہ تعالیٰ کی ذات پر، کتنا بڑا بھروسہ اور توکل کہ جس کی مثال ملنی مشکل ہے۔ ایسا علاقہ جہاں کوئی انسان آباد نہیں ہے، گھاس پھوس بھی نہیں ہے، دانہ پانی بھی نہیں ہے، زندگی گزارنے کے اسباب بھی نہیں ہیں، ایسی جگہ حضرت ابراہیم چھوڑ کر جا رہے ہیں، اور جب ان کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو وہ کہتی ہیں کہ اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، اللہ ہماری حفاظت فرمائے گا۔ ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کیسے ہی تنگ حالات ہوں اور ہم تنہا ہی کیوں نہ ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، اس پر یقین رکھیں اور اس کی طرف رجوع ہوں کہ مالک تو ہی حفاظت کرنے والا ہے، تو ہی میرے لیے زندگی کے اسباب پیدا فرمانے والا ہے، تو ہی مسبب الاسباب ہے، سب کچھ تیرے قبضہ قدرت میں ہے، تو ہی مجھے زندگی گزارنے کے اسباب مہیا فرمائے گا۔ تم اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اور توکل کریں، یقین کریں، یہ بہت کمزور ہو گیا ہے۔ چند کھجوریں تھیں ان کے پاس اور ایک مشکیزے میں پانی تھا، چند دنوں تک وہ کھجوریں اور مشکیزے میں پانی چلا اور پھر ختم ہو گیا۔ اب ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، پینے کے لیے کچھ نہیں، بچے کو بھوک لگی ہوئی ہے، وہ بلک رہا ہے، رو رہا ہے، ماں پریشان ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے تصور کریں کہ اس اکیلے علاقے میں جہاں کچھ نہیں ہے، شام کو کیسا عالم رہا ہوگا جب نہ لائٹ تھی، نہ بتی تھی اور نہ چراغ جلانے کا سامان تھا،
अंधेरे में, लेकिन उस अल्लाह की बंदी को अल्लाह पर यकीन और भरोसा है। परेशान हाल हैं, बच्चा बिलक रहा है, भूख की वजह से रो रहा है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर उम्मे इस्माइल सफा पहाड़ी की तरफ गई। आज तो वो पहाड़ी काट कर लेबल में कर दी गई है, थोड़ा सा हिस्सा उसका बाकी है। जो लोग हज उमरे के लिए गए हैं उन्होंने देखा होगा, लेकिन उस ज़माने में तो वो पहाड़ था। पहाड़ पर एक खातून का चढ़ना और वहाँ खड़े होकर चारों तरफ देखना कि कहीं कोई इंसान नज़र आ जाए, कहीं ज़िंदगी के आसार नज़र आ जाए, कुछ नज़र नहीं आया। उसी आलम में फिर नीचे उतरी और नशेब के इलाके को पार करके फिर दूसरी पहाड़ी पर चढ़ी, मरवा पर। वहाँ देखा कोई नज़र नहीं आया। इस तरह 7 मर्तबा वो दौड़ी हैं दोनों पहाड़ियों के दरमियान पानी और ख़ुराक की तलाश में, कोई इंसान नज़र आ जाए, कहीं कुछ आबोदाना नज़र आ जाए। जब सफ़ा पर आखिरी मर्तबा पहुँची, एक आवाज़ आई। उन्होंने उस वक्त में जब वो पहाड़ी पर चढ़ती थी या नशेब के इलाके में आती थी तो बच्चे की तरफ देखती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किया और उम्मे इस्माइल अलैहिस्सलाम के इस तरीक़े को मशरू करार दे दिया हाजियों के लिए, उम्रा करने वालों के लिए, कि तुम्हें यहाँ हज उम्रे के लिए आओ तो बैतुल्लाह के तवाफ़ के साथ सफ़ा मरवा के दरमियान सही करो। और वो मकाम जो नशेबी मकाम था जहाँ वो दौड़ कर चली थी, तो तुम्हें भी वहाँ दौड़ना है। दौड़ने से मुराद ही नहीं कि आप रेस वाली दौड़ लगा दें, नहीं, थोड़ा तेज़ कदमों से चले। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने देखा कि बच्चे के पास एक फरिश्ता खड़ा हुआ है। दौड़ कर आई, उस फरिश्ते ने, दो रिवायात हैं कि या तो अपना पर ज़मीन पर मारा या एड़ी ज़मीन पर मारी और उस जगह से पानी उबलने लगा। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने उस पानी को महफूज किया, उसके चारों तरफ हौज़ बना दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी में है, कि अल्लाह ताला उम्मे इस्माइल पर रहम फरमाए कि अगर वो ये मुंडेरी न बनाती, इसे न घेर लेती, तो ये बहता हुआ चश्मा होता, दूर तक जाता। बहरहाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पानी का इंतज़ाम फरमा दिया। ये है जमजम की तारीख। फरिश्ते ने हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप अपने दिल से डर खौफ निकाल दीजिए, अल्लाह आपका मुहाफिज है और आपका ये बच्चा और इस बच्चे के वालिद यहाँ अल्लाह के घर की तामीर करेंगे। फरिश्ता ये पेशगोई करके बताकर और रुखसत हुआ। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम जमजम पीती रहीं और वही पानी प्यास का काम भी करता था, प्यास बुझाता था और खुराक का काम भी करता था। वो पीती रहीं, बच्चे को पिलाती रहीं, उनकी छातियों में दूध उतरता रहा और बच्चे की परवरिश की। बहरहाल लंबा वाकया है, इस हदीस में और भी कई बातें बयान की गई हैं, जिसमें आपने सुना होगा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कई मर्तबा तशरीफ़ लाए वहाँ अपने बाल बच्चों को देखने के लिए।
कुछ दिनों के बाद जब ये जमजम का पानी निकल आया और चश्मा जारी हो गया, एक कबीला वहाँ से गुज़रता है, जुरहम उस कबीले का नाम है। वो कबीला वहाँ आकर आबाद हो यानी ठहरता है कुछ दिनों के लिए, और इसी बीच में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ भी फरमाई थी, वो बात बीच में रह गई। जब वो छोड़कर चले गए थे और ऐसी जगह तक पहुँचे जहाँ से बीवी बच्चा नज़र नहीं आ रहा था, अल्लाह से दुआ फरमाई जिसे अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ज़िक्र किया है, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन दुर्रियती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअइन इंद बैतिकल मुहर्रम, रब्बना लियुकीमुस्सलाह फजअल अफ़इदतम मिनन्नास तहवी इलैहिम वरसुकहुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून। ऐ अल्लाह, ऐ मेरे रब, मैंने इस बे आबो गया ज़मीन में जहाँ न दाना है न पानी है न घास है, गैर आबाद जगह में अपने बच्चों को ठहरा दिया है, अपने बच्चों को बसा दिया है, लियुकीमुस्सलाह तेरे मोहतरम घर के पास ताकि ये नमाज अदा कर सके, इन्हें फलों के ज़रिए रिस्क अता फरमा और तू लोगों में से कुछ लोगों के दिल इस जानिब फेर दे ताकि तेरा शुक्र अदा कर सके। ये दुआ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाई और इसी दुआ का नतीजा है कि मक्के मुकर्रमा में कभी भी खुराक की कमी नहीं हुई, खाने की अशिया वाफिर मकदार में वहाँ मौजूद रहती। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक मरतबा बीवी बच्चों का हाल मालूम करने के लिए आए थे। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो चुका था। कबीले जुरहम का ज़िक्र मैंने किया, उन्होंने हज़रत हाजरा से वहाँ सुकूनत इख्तियार करने की इजाज़त मांगी थी, तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया कि इस कुएँ पर मेरा हक है, तुम्हें यहाँ रहने की इजाज़त है लेकिन इस कुएँ पर मेरा हक है, मेरा मालिकाना हक है इसमें। उन्होंने इस शर्त को कबूल कर लिया, वो कबीला वहाँ आबाद हो गया। उसी कबीले की खातून से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी हुई। हज़रत हाजरा इंतकाल फरमा गई, इब्राहीम अलैहिस्सलाम बाल बच्चों का हाल मालूम करने आए, घर पर आए, देखा एक खातून वहाँ है, मालूम किया तुम कौन हो, कहा मैं इस्माईल की बीवी हूँ, तुम्हारे शौहर कहाँ हैं, कहा वो काम की तलाश में गए। पूछा क्या हाल है, तो तंगी हालात का ज़िक्र उस खातून ने किया, बहुत हालात ख़राब हैं, बहुत तंगी के हालात। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम्हारे शौहर आ जाए तो उनसे मेरा सलाम कहना और ये कह देना कि अपनी चौखट तब्दील कर दे, और ये कह के चले गए। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और उनको कुदरती तौर पर ऐसा महसूस हुआ कि यहाँ कोई आया था। अल्लाहु अकबर। पूछा कोई आया था, बीवी ने कहा बुज़ुर्ग आए थे। क्या कहा उन्होंने, कब वो हालचाल मालूम कर रहे थे और मैंने बता दिया कि बहुत तंग हालात हैं, कुछ कहकर गए हैं, कहा आपको सलाम कह गए हैं और ये कह गए हैं कि चौपट तब्दील कर देना। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो मेरे वालिद इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे और तुम्हारे बारे में बोल कर गए, मैं अब तुम्हें अपने से जुदा करता हूँ, तुम्हारे कबीले में वापस भेज देता हूँ, तलाक दे दी। बाद में उसी कबीले की दूसरी खातून से उनका निकाह हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर वापस आते हैं हालचाल मालूम करने के लिए, तो एक दूसरी खातून है घर में,
पूछा तुम्हारे शौहर कहाँ हैं, कहा मेहनत मजदूरी के लिए काम पर गए हुए हैं, क्या हाल है, कहा अल्लाह का बड़ा शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आसूदगी है, बहुत ठीक ठाक है। कहा ठीक है, जब आए तो मेरा सलाम बोलना और कह देना चौखट को बाकी रखे। यहाँ से हमें जो दर्स मिल रहा है उस तक पहुँचने की कोशिश कीजिए कि खातून खाना अगर शिकायतों का अंबार लेकर बैठती है तो उस घर का चलना मुश्किल होता है, और वो शुक्रगुजारी की ज़िंदगी गुजारती है तंगी हालात में भी तो वो घर आबाद रहता है और उस घर में अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है। हमें अपनी बच्चियों को ये तालीम देनी चाहिए और ये सिखाना चाहिए अपने घर से ही कि शौहर के घर में जाकर खुशहाल रहो या तंग हाल रहो, हर हाल में उसकी शुक्रगुजारी करते रहना और कभी शिकायत का माहौल पैदा मत करना। ये दर्स हमें इस वाक़े से मिलता है कि हम अपनी बच्चियों की अच्छी तरबियत करें। बहरहाल वाक़या लंबा है, फिर उसी में हज़रत इब्राहीम और इस्माइल ने बैतुल्लाह की तामीर का जिक्र भी है। तो ये जमजम की तारीख़ मैंने आपको बयान की है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते समितु जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु यकूल समितु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल माउ जमजम लिमा शुरिब लहु। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते हैं माउ जमजम लिमा शुरिब लहु, माए जमजम, जमजम का पानी जिस इरादे और नियत से पिया जाता है अल्लाह उसे पूरा करता है। यानी अल्लाह ताला ने इस पानी के अंदर शिफा रखी है, बरकत रखी है और बड़ी खसूसियात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमजम के पानी में रखी है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास की भी एक रिवायत है इब्ने माजा में हसन दर्जे की, जमजम का पानी पीने के सिलसिले में अवाम में एक बात मशहूर है कि इसे खड़े होकर पीना चाहिए, इसकी कोई दलील नहीं मिलती। पानी कोई सा भी हो बैठकर पिए, खड़े होकर पानी पीने की इजाज़त दी गई है, लेकिन आम मामूल ये है कि बैठकर पिए। हाँ, जमजम का पानी आपको पेश किया जाए या आप वहाँ मौजूद हों और आप खड़े हैं तो आप खड़े खड़े पी सकते हैं, इसमें कोई कबाहत नहीं। लेकिन एक आदमी बैठा हुआ है और वो फिर पानी पीने के लिए खड़ा हो जाए तो ये बेदलील बात है। हाँ, क़िबला रुख होकर पीना, तीन सांस में पीना और सैर होकर पीना खूब पेट भर के, ये मोमिन की अलामत है जो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास की रिवायत में बयान किया गया है। तो जमजम का पानी बैठ कर पिए, क़िबला रुख होकर पिए, तीन सांस में पिए और पेट भर कर पिए, खूब पेट भर कर पिए। जापान के एक साइंसदान ने जमजम पर तहकीक की थी कई बरस पहले। वो कहता कि एक अरबी ने मुझे जमजम का पानी पेश किया। वो जापान का बहुत बड़ा साइंसदान है, डॉक्टर एमोर उसका नाम है, एमोटू वो सरबरा है जापान के साइंस के मरकज़ का। वो शख्स ये कहता है कि दुनिया भर में जमजम अपनी नौइयत का मुनफरिद पानी है, यानी इस जैसा कोई पानी दुनिया में नहीं है जैसा जमजम है। ये उस आदमी की शहादत है जो मुसलमान नहीं है और उसने साइंटिफिक फार्मूले से जमजम की तहकीक की है, उसको टेस्ट किया है, उसका बयान है। मुसलमानों का तो अकीदा है, कुरान और हदीस में बयान हो गया है, इसलिए उस पानी की अजमत मुसलमानों के दिलों में है।
उसे हासिल करने की कोशिश मुसलमान करते हैं और उसे पीकर राहत महसूस करते हैं। लेकिन एक गैर मुस्लिम जापानी वो क्या कहता है, वो कहता है कि दुनिया भर में आबे जमजम अपनी नौइयत का मुनफरिद पानी है, इसकी खसूसियात में तब्दीली नहीं होती। और हमारा भी तजर्बा है, बरसा बरस का पानी आज भी घर में मौजूद है उसी तरह, कोई तब्दीली नहीं है किसी तरह की, ना रंग तब्दील है, ना जायका तब्दील है, किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं। तो वो कहता है कि इसकी खसूसियात में ये है कि ये तब्दील नहीं होता है। आबे जमजम का एक कतरा, बहुत गौर से सुनने की बात है, आबे जमजम का एक कतरा अगर आम पानी के हज़ार कतरों में मिला दिया जाए तो उनमें भी वही खसूसियात पैदा हो जाती हैं जो जमजम में है। अल्लाहु अकबर कबीरा। उसी उस पानी में जो हमारा आम पानी है, एक हज़ार कतरों में एक कतरा जमजम डाल दिया जाए तो वो कहता है कि उस पानी के अंदर भी वो खसूसियात पैदा होती हैं जो जमजम के अंदर हैं। जमजम की सारी साइकिलिंग के बावजूद इसकी खासियत तब्दील नहीं हो सकती, यानी उसकी सफाई होती है, बहुत सारी चीज़ें आजकल होती हैं वहाँ, तो कहता है कि इसकी सारी साइकिलिंग के बावजूद इसमें कोई तब्दीली नहीं होती। इसकी वजह जानने से और ये तब्दीली क्यों नहीं होती, वो कहता है कि इसकी वजह जानने से साइंस कासिर है। अब हम आगे फेल हैं, हमारे पास कोई फार्मूला नहीं है कि इसके अंदर जो खसूसियात हैं वो कैसे हैं, क्यों हैं, क्या हैं, ये जानने के लिए हम कासिर हैं, हमारे पास कोई फार्मूला नहीं है। तो मेरे भाइयों, ये अल्लाह की नेमत है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। और उस दौर में जब वहाँ कुछ भी नहीं था, जमजम का पानी खुराक के काम भी आता था और प्यास के काम भी आता था। और हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी की रिवायत है सही बुखारी में, हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रदी अल्लाह ताला अन्हु मक्के आए थे इस्लाम कबूल करने, और बड़े हालात ख़राब थे मक्के में मुसलमानों के लिए, बैतुल्लाह के पर्दे में छुप कर रहे। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई तो आपने पूछा, अबू ज़र कितने दिन तक तुम यहाँ छुपे रहे हो? कहा, अल्लाह के रसूल, 30 दिन तक मैं बैतुल्लाह के पर्दे के अंदर छुपा रहा हूँ। गुजारा कैसे किया तुमने? अल्लाह के रसूल, जमजम पीता था, इसी से मेरा पेट भर जाता था, इसी से मेरी प्यास पूरी होती थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु से नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अबू बकर, अबू ज़र के लिए खाने का इंतज़ाम करो। ये वाक़या भी सही बुखारी में। और हज़रत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने घर में फिर उनके खाने का इंतज़ाम किया। 30 दिन तक बैतुल्लाह के पर्दे में छुपे रहे, कुफार व मुशरिकीन के ज़ुल्म व ज़्यादती को देखते हुए, और सिर्फ़ जमजम पीते रहे। तो मेरे भाइयों, ये बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला हम सबको बैतुल्लाह की ज़ियारत की तौफीक अता फरमाए, और जमजम खूब पीने और सैर हासिल पीने की भी अल्लाह ताला हमें मौके मैसर करे। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु काना गफ्फार।